हेलो फ्रेंड्स, आज हम लाए हैं बच्चों में दिए जाने वाली सबसे बेहतरीन सिरप सोलवेंटोल सिरप। ये सिरप बच्चों में सर्दी, खांसी, बुखार में दिए जाने वाली सबसे बेहतरीन सिरप है। इसमें पैरासीटामोल 125 mg, फेलामिन हाइड्रोक्लोराइड 5 mg, क्लोरोफिन मिलेट 2 mg। कंपनी की बात करें, इप्टा कंपनी की मैन्युफैक्चरिंग कंपनी है। MRP की बात करें 77 रुपये है। ये आपको किसी भी मेडिकल शॉप पे इजीली मिल जाएगी। डोज की बात करें 1 से 3 साल बच्चों के लिए 5 ml दिन में 3 बार, 3 से 5 साल के बच्चों के लिए 7.5 ml दिन में 3 बार। और ऐसे ही हेल्थ इन्फॉर्मेशन के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद।